दोस्तों ये देखिए अपने सेटअप पे एक और बड़ा सा पैरेट आ चुका है। और अब आप लोग में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि जैसे कि मैं कोई भी बर्ड या परिंदा लेता हूँ तो उसका प्रॉपर व्लॉग अपलोड करता हूँ कि मैंने इसको कहाँ से लिया, कितने में लिया। बट इसका आपको कोई भी व्लॉग देखने को नहीं मिला होगा, क्योंकि ये मतलब लाइक मैंने परचेज़ नहीं किया हुआ है। और ये मेरे पास कैसे आया, कहाँ से आया और कितने दिन के लिए आया, मैं सब आपको बताने वाला हूँ। बस मैंने एक ये छोटी-सी वीडियो बना के अपलोड की हुई है कि आप लोग को पता तो चल जाए कि मेरे सेटअप पे ये आ चुका है। बाकी मैं आपको पूरी अपडेट देता हूँ इसकी।